पहले आपको किलोमीटर को 200 में सेट करना है। उसके बाद इसको चेक कर लेना है। 3 तार होता है, पहले पीला और ब्लू में एक को जोड़ना है, इसमें शो करेगा ओके है। और फिर पीला और काला में देखना है, इसमें वोल्टेज शो कर रहा है ओके है। फिर काला और ब्लू में शो करना है, वोल्टेज सही है। फिर एक तार को मोटर के बॉडी से सटाना है, इसमें लाइन नहीं आना चाहिए। इसमें भी लाइन नहीं आ रहा है, इसमें भी लाइन नहीं आ रहा है। मोटर इज़ ओके, मोटर सही है।